बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज अवपात है बात्या मंथा सेपटे पुणी आसूची आउ एक घूर्णिबलय तेज आसंता 2 दिन प्रबल वर्षा एने सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग जानिबा डिटेल्स इनफॉरमेशन तेज ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांगसाथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्वरु कभी भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजे रखतांतु तेबे बात्या मंथर प्रकोप कमी जाइथिले भी आंध्र प्रदेश केतक स्थान में व्यापक क्षयक्षति होइछे विशेषकर बिजुली और गमनागमन व्याहत होइछे सेहिपरि अनेक चाषींकर फसल भी नष्ट होइछे अपरपक्षे बात्या चली जाइथिले भी ओडिशा झारखंड और तेलंगाना रे आज और आसंता काली प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी करछि पाणीपाग विभाग तेज आसंता 31 तारिख जाए पश्चिमबंग भी वर्षा होबार संभावना रही बोली आईएमडी पक्षर कहुई सूचना योग्य जे गतकाली बात्या मंथा स्थलभाग छुईथिले भी गतिपथ बदलाइछे अनुमान सत होइछि प्रथमे यह काकीनाडा माड़ हेबो बोली अनुमान करा जाउथला किंतु परे ताहा गतिपथ बदलाई काकीनाडार दक्षिण दिगको नरसापुरम ठारे स्थलभाग छुईथिला प्राय 5 घंटा धरी यह लैंडफॉल करथिबा बेले 110 किलोमीटर पर्यंत पवन बोहिथिला विशेषकर मछलीपट्टनम काकीनाडा राजमहेंद्री बापाटिया काभाली उल्लामापाड़ू नेरलोर आदि अंचल में प्रबल वर्षा पवन होइथिला भारतीय पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार उपकूल आंध्र प्रदेश उपरे थिबा बात्या मंथा गत 6 घंटा मध्य घंटा प्रति 15 किलोमीटर बेगरे उत्तर उत्तर पश्चिम दिग को गति करी गभीर अवपात परिणत होइथिला तेज आज सकाल 8:30 उपकूल आंध्र प्रदेश और तत्संलग्न तेलंगाना उपरे केन्द्रीभूत होइथिला उपकूल ओडिशार किछि स्थान में दक्षिण अभ्यंतरण ओडिशार जिलागुड़िक गोटे 2टी स्थान में तापमात्रा 4 ରୁ 7 डिग्री ह्रास पाइछे उत्तर अभ्यंतरण ओडिशार अनेक स्थान में उपकूल ओडिशा और दक्षिण अभ्यंतरण ओडिशार किछि स्थान में प्राय 2 ରୁ 4 डिग्री ह्रास पाइछे अपरपक्षे बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ संबलपुर देवगढ़ अनुगोल ढेंकानाल केन्दुझर और मयूरभंजर गोटे कि 2टी स्थान में बिजुली घड़घड़ी सहित घंटाप्रति पवन बेग 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगरे बहिबार संभावना रही है समय पवन बेग घंटाप्रति बढ़ी 40 ରୁ 50 किलोमीटर डेई पारे तेज प्रतिवर्ष ओडिशा को आसुछि बात्या राज्यर विकास में साजुछि बाधक आज को ठीक 26 वर्ष तले एक बड़ विपद को सामना करथिला ओडिशा मृत्यु भली मारी आसीथिबा महाबात्या सहित मुहांमुही होइथिले ओडिशावासी 2 महला उच्चरे उठिथिबा जुआर रे जनजीवन लीन होउथिला आ महाबात्या तार तांडव रची चली जाइथिला ओडिशा उपकूल 4 जिले में ध्वंसर तांडव लीला रचिथिला सुपर साइक्लोन बात्या पाटे अनेक जीवन जाइथिबा बेले अनेक धन जीवन नष्ट होइथिला महाबात्या प्राय 3 लाख घर भांगी जाइथिला अनेक गाँ छारखार होइथिला 2 लाख अधिक पशु पक्षी मृत्यु होता 25 लाख लोक सर्वशांत होते और 10,000 ରୁ अधिक जीवन जाइथिला दुर्भाग्यवशतः छोट हेउबा बड़ ओडिशा प्रतिवर्ष बात्या भली प्राकृतिक विपर्ययर शिकार होउछे यह केवल धनजीवन हानि करूना बरं राज्यर अर्थनीति तथा विकास उपर गभीर प्रभाव पकाउछे बारंबार बात्या जोगु राज्य अर्थकोष उपर अतिरिक्त भार पड़ुछे जहाँ दीर्घकालीन उन्नतिमूलक कार्यक्रम को मंथर कर देउछे उद्योग ठारू चाष आ आवास सबु क्षति हेउछे राज्य विकास में बाधक साजुछि बात्या सेपटे भय बढ़ाइलाणी नवेम्बर में पुणी एक घूर्णिबलय नहीं सतर्क सूचना जारी करिछि पाणीपाग विभाग।